पंतप्रधान नरेंद्र मोदी यांनी बुधवारी तेलगू भाषेतून तडाखेबाज तब्बल पन्नास मिनिटांचे भाषण केले आडम मास्तर यांच्या तीस हजार घरकुलांच्या चाव्या देण्यासाठी मीच दोन हजार बावीस साली सोलापुरात येणार असा शब्द मोदी यांनी यावेळी दिला मोदींचे मराठीतून भाषण सुरू होताच मोदी मोदीच्या जयघोषाने पार्क स्टेडियम गेले सोलापूरचे चार होतात हुतात्मे डॉक्टर कोटनीस, सिद्धेश्वर स्वामी समर्थ तुळजाभवानी संत दामाजी विठोबा आदींचा उल्लेख करत मोदी यांनी मराठीतून भाषणाला सुरुवात केली पंतप्रधान मोदींच्या हस्ते उजनी ते सोलापूर तीनशे साठ कोटी रुपये खर्चून साकारण्यात येणाऱ्या समांतर जलवाहिनीचे भूमिपूजन स्मार्ट सिटी योजनेअंतर्गत एकशे नव्वद कोटीच्या पाणी पुरवठा ड्रेनेज लाईन सुविधा कामाचे भूमिपूजन सांडपाण्यावर प्रक्रिया करणाऱ्या प्रकल्पाचे लोकार्पण तीस हजार ग्रहनिर्माण प्रकल्पाचे भूमिपूजन सोलापूर उस्मानाबाद या चौपदरी राष्ट्रीय महामार्गाचे लोकार्पण करण्यात आले यावेळी व्यासपीठावर मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस राज्यपाल विद्यासागर राव केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी महसूल मंत्री चंद्रकांत पाटील सहकार मंत्री सुभाष देशमुख पालकमंत्री विजयकुमार देशमुख खासदार शरद बनसोडे महापौर शोभा शेट्टी माजी आमदार नरसय्या आडम आदी उपस्थित होते पंतप्रधान नरेंद्र मोदींना मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी हस्तलिखित भगवद्गीता धनगर समाजाचे उपरणे असलेले घोंगडे डोक्यावर पगडी आणि तलवार देऊन स्वागत केले ऐका मोदी यांचे सोलापुरातील भाषण बहनों और भाइयों हाल के वर्षों में मुझे तीसरी बार सोलापुर आने का अवसर मिला है जब जब मैं आपसे आशीर्वाद मांगने आया हूं, आपने मुझे भरपूर स्नेह दिया है आशीर्वाद की बहुत बड़ी ताकत दी मुझे याद है कि पिछली बार जब मैं यहां आया था तो मैंने कहा था कि यहां जो बीएसपी यानी बिजली सड़क और पानी की समस्या है उसको सुलझाने का पूरा प्रयास किया जाएगा मुझे खुशी है इस दिशा में अनेक प्रयास किए गए प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना हो या नेशनल हाईवे हो या फिर सौभाग्य योजना के तहत हर घर तक बिजली पहुंचाने का काम हो यहां सभी पर तेज गति से काम हो रहा है मैं फडणवीस जी की सरकार को बधाई देता हूं कि वो हर घर को बिजली देने के लिए बहुत गंभीरता से काम कर रही है भाइयों और बहनों आज इसी काम को और विस्तार देने के लिए फिर एक बार आपके बीच आया थोड़ी देर पहले स्मार्ट सिटी गरीबों के घर सड़क और पानी से जुड़ी हजारों करोड़ रुपए की परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया गया तो मैं आपको यह भी जानकारी देना चाहता हूं कि सरकार ने लगभग एक हजार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली सोलापुर ओस्मानाबाद वाया तुलजापुर रेल लाइन को मंजूरी दे दी मां तुलजा भवानी के आशीर्वाद से जल्द ही ये लाइन बनकर के तैयार हो जाए जिससे स्थानीय लोगों के साथ साथ देश भर से माता के दर्शन करने के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को भी सुविधा होगी इन तमाम परियोजनाओं के लिए मैं आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं बहुत बहुत बधाई देता हूं इन योजनाओं पर विस्तार पर बात करने से पहले आज मैं सोलापुर की इस धरती से पूरे देश को भी बधाई देना चाहता हूं कल देर रात लोकसभा में एक ऐतिहासिक बिल पास हुआ आपकी तालियों की आवाज से मुझे लग रहा है कि आप भी कल देर रात तक टीवी देखने के लिए बैठे थे सामान्य वर्ग के गरीबों को दस प्रतिशत आरक्षण पर महोर लगाकर सबका साथ सबका विकास के मंत्र को और मजबूत करने का काम किया गया हर वर्ग को आगे बढ़ने का अवसर मिले अन्याय की भावना खत्म हो गरीब भले ही वो किसी भी क्षेत्र का हो उसे विकास का पूरा लाभ मिले अवसरों में प्राथमिकता मिले इस संकल्प के साथ भारतीय जनता पार्टी आपके उज्जवल भविष्य के लिए समर्पित है भाइयों और बहनों कितने झूठ फैलाए जाते हैं कैसे लोगों को गुमराह किया जाता है कल के पार्लियामेंट के हमारे निर्णय से और मैं आशा करता हूं जैसे बहुत ही तंदुरुस्त वातावरण में कल लोकसभा में चर्चा हुई देर रात तक चर्चा हुई और करीब करीब सर्वसहमति से कुछ लोग हैं जिन्होंने विरोध किया लेकिन उसके बावजूद भी संविधान के लिए एक महत्वपूर्ण निर्णय का लोकसभा ने किया मैं आशा करता हूं आज राज्यसभा में विशेष रूप से एक दिन के लिए राज्यसभा का समय बढ़ाया गया है राज्यसभा में भी हमारे जितने जनप्रतिनिधि बैठे हैं वे भी इन जन भावनाओं का आदर करते हुए समाज की एकता और अखंडता को बल देने के लिए सामाजिक न्याय की प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए अवश्य सकारात्मक चर्चा भी करेंगे और कल की तरह ही सुखद निर्णय भी तुरंत हो जाएगा ऐसी मैं आशा करता हूं भाइयों बहनों हमारे देश में ऐसा झूठ फैलाया जाता था और कुछ लोग आरक्षण के नाम पर दलितों को जो मिला है उसमें से कुछ निकालना चाहते थे आदिवासियों को मिला है उसमें से कुछ निकालना चाहते थे ओबीसी को जो मिला है उसमें से कुछ निकालना चाहते थे और वोट बैंक की माइनॉरिटी की राजनीति करने पर तुले हुए थे हमने दिखा दिया जो दलितों को मिलता है उसमें से कोई कुछ नहीं ले सकता है जो आदिवासियों को मिलता है उसमें से कोई कुछ नहीं ले सकता है जो ओबीसी को मिलता है उसमें से कोई कुछ नहीं ले सकता है ये अतिरिक्त तो दस परसेंट देकर के हम सबको न्याय देने के दिशा में काम किया और इसलिए हम इसका ले लेंगे उसका ले लेंगे ये झूठ फैलाने वालों को कल दिल्ली में पार्लियामेंट ने ऐसा करारा जवाब दिया है ऐसा उनके मुंह पर चोट मारी है कि अब झूठ फैलाने की उनकी ताकत तो नहीं होती